अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यासर महमूद तो तुसी देख रहे हो मेरे यूट्यूब चैनल यासरी टीवी फतेह जंग यूट्यूब चैनल ते 07 से लेकर 5 माह तक 6 माह तक 10 माह तक दुम्बा गली जंगीर मंडी ते दस्तयाब हैं। खूबसूरत तुर्की नस्ल ते इसने अलावा कोट फतेह खान फतेह जंग नस्ल बहुत मशहूर है पाकिस्तान से फार सेल। अगर कोई भाई लेना चाहना तो व्हाट्सएप नंबर से रब्ता करो, स्क्रीन पर शो हो रहा। तो अगर तुसी खुद लेना चाहते हो गली जंगीर मंडी ते आ जाओ तो बिस्मिल्लाह जी आप आ जाए, रब्ता कर ले तो इंशाल्लाह बेहतरीन चीज़ ख़रीद करते सा। तो माशाल्लाह जी गली जंगीर की मंडी ने बहुत ही खूबसूरत दुम्बे मशहूर हैं पाकिस्तान। ये मसला तो कोई मसला नहीं है, आप आते हैं तो माशाल्लाह, तो भाई साहब आते हैं माशाल्लाह। अच्छा, बेचने के लिए बना रहा हूँ वीडियो माशाल्लाह जी। बताना ही भूल गया माशाल्लाह जी। तो इसकी फ़ीस जो दुम्बा है ये 50 डिमांड कर रहे हैं भाई साहब। ये को 800 आए हैं तो माशाल्लाह बेहतरीन इनके पास चीज़ है। लंबी लाट वाले खूबसूरत चीज़ है, एक से एक बेर कर तुर्की और फतेह जंगनी नस्ल इनके पास मौजूद है। इनमें कोई फ़र्क नहीं होता, सिर्फ एक लाट में कोई फ़र्क देखने को मिलता है। जो तुर्की की होती है वो लाट जुड़ी हुई होती है आपस में, जबकि जब ये फतेह जंग को और फतेह खानी उन्हें थोड़ा सा ये लकीरें होती हैं। तो माशाल्लाह जी दो में चेक कर रखने इधर ही बड़े दुम्बा देखने को मिलना तो खूबसूरत भी माशाल्लाह जी। चेक करो लंबी लाट वाली माशाल्लाह जी खूबसूरत है। तो भाई और इसने 50,000 डिमांड पे करना है। चेक करो लाट खूबसूरत चीज़ है। बेहतरीन चीज़ है माशाल्लाह। इसके साथ तो दोमेल भी तो बड़े बड़े चेक करने हैं माशाल्लाह। ये भी चेक करो खूबसूरत चीज़ ने बड़ी लाट वाले माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह बहुत से लोगों ने ये फरमाइश है कि तुसी लाइव चेक कराओ करो रेट, तो लाइव कैमरा भी हम इंशाल्लाह बहुत जल्द ख़रीद रहे हैं। तो इंशाल्लाह लाइव मंडियों के रेट पता करेंगे। तो उम्मीद करें सा वीडियो तो भी पसंद आनी पी उसी पसंद आवे तो वीडियो लाइक कर छोड़ो। जेडे भाई मेरे चैनल आप पहली दफ़ा देखने पर गुजारिश है कि मेरे चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करो, साथ बने बेल आइकन को दबा दो ताकि आने वाली जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी इन्फॉर्मेशन तो मिल ही रहे। तो रेट इन्हें पता करने हैं तो इन्होंने ही रेट तो मैंने मांगने ने माशाल्लाह जी 45,000। ये साथ जड़ा 50,000 है बड़े दो में आई ने खीरे मगर 2022 तो कि इंशाल्लाह बड़े देखो तैयार हो गए सन बड़े वो सन माशाल्लाह जी। तो खूबसूरत चीज़ है चेक करो ये लाट भी दोंदे इंशाल्लाह हो सन ज़रूर दसने बन खान हो रही। तो इसमें साथ साथ इन भी चेक करो इन्होंने प्राइस थोड़ी जी लो गई 35,000 तो मैंने पे मांगने माशाल्लाह बड़ा भी 50,000 इसनी 3 साल जेड़े दो 90,000 की डिमांड है। तो माशाल्लाह जी बेहतरीन चीज़ है। इधर 0 साइज माल है थोड़ा इसने ज़रा डिमांड तो ज़्यादा ना रखी गई 3,000 डिमांड पे मांगने ने तो मैं नहीं ये जड़े थोड़े तो मैं 28,000 तो 3,000 तो उसने साथ आगे जड़े 35,000 है ना पे मांगने खूबसूरत चीज़ बम्बे माशाल्लाह करी जाएगी नज़ारा चेक कर रखने को।
यासर ना व्हाट्सएप करनी है बोल यासर। माशाल्लाह जी खूबसूरत चीज़ चेक करो। इसके साथ हैं दोमेल। बड़ा डीजल है आज चमके में बत्तर आ रहा है। तो माशाल्लाह ये थे तो मैं सारी वीडियो कवर की तकरीबन 4 पार्ट्स बने। तो उम्मीद करना ये वीडियो तुसा पसंद आसन। वीडियो पसंद आवन तो लाइक कर छोड़ो। जेड़े भाई पहली दफ़ा यूट्यूब चैनल देखने पर आगे गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल यासरी टीवी है फतेह जंग ज़रूर सब्सक्राइब करो और साथ बने बेल आइकन को दबा दो ताकि आने वाली जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। खराब कर छोड़ा नहीं का ना ये रवि खराब कर छोड़े और दान और मामा भी आई था नहीं ओए ओए आज बहुत खराब है करार में छीटे नहीं सी